खालिद हुसैन। हुण जिहड़ी कहानी तुहानूं सुना रहा इसका सिरनामा प्रेम खेलन का चाओ। हर बड़े बंदे दे अरूज ते जवाल की कहानी कौड़ी कसैली ते स्वादली हुंदी है। मेरी कहानी भी उचाई ते तबाही की घटनावां नाल भरी पई है। इहो कारण है कि मैं अपनी कहानी हमायूं के मकबरे के थड़े उत्ते बह के लिख रहा, क्यों जे मेरी कहानी के मुख पात्र का नाम भी मिर्ज़ा हमायूं बेग है तो उसका नसीबा भी हमायूं नाल मिलता जुलता है। हमायूं के मकबरे नूं वेख के मन खुशी ते गमी की कैफियत भी डुब जाता है। मुगल कारागरी का एक शानदार नमूना। जे ताज महल नूं गौर नाल वेखो तो साफ दिसदा है कि उसका डिज़ाइन हमायूं के मकबरे नाल चोखा मिलता है। इस अजीम इमारत में जिथे एक पासे हमायूं अपनी कब्र सुता पिया है, उत्थे मकबरे के चुगड़दे मुगल हुकूमत के आखिरी शहजादे दफन ने, जिन्होंने अंग्रेज़ां बड़ी बेदर्दी नाल कतल कर दिता सी ते दिल्ली ते कब्जा कर लिया सी। बिल्कुल उस तरह जिस तरह अज के ज़माने में इराक के सदर सदाम हुसैन उसके पुत्रां ते भरावां नूं अमरीकियां मार दिता तो इराक उत्ते कब्जा कर लिया। दुनिया की सब तो सोहनी इमारत ताज महल की दास्तान भी हमायूं के मकबरे नाल मिलती जुलती है। अपनी प्यारी तो खूबसूरत बीवी की यादगार बनाने वाला खुरम जां शाहजहां दे अपने पुत्र हथों अपनी प्यारी तो खूबसूरत बीवी की यादगार बनाने वाला खुरम जां शाहजहां भी अपने पुत्र हथों जलील होया सी ते कई साल कैद विच गुजार के अते अपने सारे गम नाल लैके संगे मरबर दे इस मकबरे में दफन हो गया सी। मेरा पात्र हमायूं वंगर कोई शहनशाह या महाराजा नहीं है जिन्हें अपने भरावां नूं प्यार ते शफकत नाल पालिया ते उन्होंने वख-वख रियासतां दा हाकम बनाया, पर उन्हें बदबख्त भरावां गद्दारी की ते दुश्मनां नाल मिल के उसकी हुकूमत का खात्मा करा दिता। हमायूं शेर शाह सूरी के हथों जलील होके कई वरियां तिकर दरबदर फिरदा रहा। शायद उसके उज़बिक ते तातारी लोभ विच कुछ खोड़ सी कि उहदे पड़पोतरे नाल भी इंज ही होया, वह भी पुत्रां हथों खज्जल ख्वार होया जिस तरह मेरे पात्र नूं होना पिया। मेरे पात्र हमायूं ने भी अपने भरावां दोस्तां ते साख संबंधियां हथों डूंघे फट खाधे ने, पर उसने हौसला नहीं हारिया ते मेहनत की पौड़ी चढ़ के उच्चा रुतबा हासिल किया। दिन रात काम किया, दौलत कमाई, जायदाद बनाई ते समाज में अपनी दस्तार नूं सत्कार दिता। उन्हें औलाद नूं नाज़ां नाल पालिया ते वह सब कुछ दिता जिसका कदे वो सोच भी नहीं सकते। उन्होंने विआह कराए, घर बना के दिते तां जे वो अपनी हयाती सौखियां गुजारन, पर वो हाली भी हमायूं के मोढियां उत्ते चढ़ के चांगड़ा मारते रहते हैं। कीड़े मकोड़े पक्षी जनौर सब होश संभालद्या सार ही उड़ पुड़ जाते हैं तो अपने अपने आलने के ठिकाने वख बना लेंदे हैं। वो फिर जन्म देण वालियां नाल चिमड़े नहीं रहंदे, पर मिर्ज़ा हमायूं बेग दे जीव जंतर उड्डण का नाम ही नहीं लैंदे। हमायूं ने उन्होंने अपने मोढियां उत्ते उतारन दे वधेरे यतन किए, पर वो उसनूं छड्डण लई तैयार ही नहीं होंदे। वो हमायूं के मोढियां ते चढ़ ही रहिंदे ने, उसके शरीर नूं झरूणदे ते मास नूं खुरचदे रहंदे ने। उसदा तन ते मन पीड़ नाल कुरलांदा रहिंदा है, पर उन्हां ते कोई असर नहीं पाउंदा। एक वेला सी कि लोकी हमायूं के चमत्कार नूं नमस्कार करते सन, पर हुण उसका कारोबार खत्म हो चुका सी ते सरकार दरबार का सत्कार भी लहरां बहरां मुका गई सन। पर उसके दोवें पुत्रां नूं वहम सी, पर उसके दोवां पुत्रां नूं वहम नहीं सगों यकीन सी कि हमायूं कोल कुबैर का खजाना दबिया पिया है जो कदे ख़त्म नहीं हो सकता। पर वो नहीं सन जानते कि दौलत काग बनेरे की होंदी है तो सदा किसी नाल नहीं रहिंदी, पर वो फिर भी अपनी लोड़ां लई उसदी पग उछालते रहंदे। पर वो कित्थों लिआंदा दौलत दब्बी, वो तो जिउंदा सी रब सबबी। वो हुण सुक्के पत्तरां दी दास्तान बन चुकिया सी। उसकी घर घलिसी कद दी सड़ बल चुकी सी, जद कि उन्हां कब्बियां दा कहना सी भई सड़े घरां दे कोले भी मान नहीं होंदे। वो अनाज के कीड़े सन ते नशियां दे रोगी। उन्हें पहला शराब संग यारी लाई,
फिर अफीम की दिलदारी, मगरों चरस ते गांजे की सरशारी भी नाल मिला ली। इस काम विच ਉਹ इन्ने रुझे रहंदे कि फजर वेले तू ही अफीम के डोडियां नूं पाछा मारते रहंदे। उन्हां बेहयाई अगे गोडे टेक दिते सन। उन्होंने मेहनत ईमानदारी के फुलके पचते नहीं सन। वो हरदर्मी ते अहंकार का शिकार सन। उन्हां दे वर्तारे विच सलीके ते हलीमी नां की कोई चीज़ नहीं सी। वो हर एक नाल पंगे लैंदे रहंदे, वसनीकां ते शरीकां नूं गालां कढ़दे रहंदे ते शब्दां की मिट्टी पलीत करते रहंदे। नाले गल ते वट खांदे ते कानून की गर्दन ते हथ पा लैंदे। वो दोवें अकल दे भुखे सन, क्यों जे अकल ज़ात रब दी, ये वारस सी सब दी। हमायूं उन्हां कोलों आवाज़ार सी, क्यों जे उसके पुत्र हमायूं ने कूड़ादान समझते जिस विच वो अपनी नाजायज़ लोड़ां दा गंद सुट्टदे रहंदे। जिन्हां लोकां नूं अपना जीवन सवारन ते खुशहाल बनाउण दी तांघ होंदी है, वो कामयाबी दी मंजिल पा लैंदे ने। पर बेकरतूतां नूं दरगाहों भी तो धक्के ही मिलते हैं। और ही समझते भी चढ़दी कुन्नी का हर कोई यार होंदा है, पर बुझे चुल्हिਆਂ का कोई शरीक नहीं होंदा। हमायूं के पुत्रां लई प्यो का माल गुड़ नालों मिठा सी। वो खाली भांडे सन ਜਿਹੜੇ घर विच ही खड़कते रहंदे। वो सेवा करके मेवा नहीं सन खा सकते। वो सब कुछ वेख के हमायूं बड़ा लाचार सी ते लाचारी भी बड़ी दुखदाई होंदी है। वो दुखां दा मारिया अपनी अखां दे गलेडू साफ करदा रहिंदा। उसदियां अखां रोज़ हिजरत करदियां रहंदियां, पर फिर अपने ही डेले अंदर आवड़दियां। उसदी जीवन बेड़ी गमां दे हड़ विच डुबदी रहिंदी, तरदी रहिंदी। उसदा सोग उसदे दिल दा रोग सी। हमायूं दे निक्के पुत्र उसदे हासे लुट के हमायूं दे नकम्मे पुत्र उसदे हासे लुट के लै गए सन ते चुप दे नाग उस अंदर कुंडली मार के बह गए सन। वो जानदा सी पर रूप जवानी राज ते माल सबे ठग होंदे ने। ये तित्र किसी के मित्र नहीं होंदे, पर वो कुछ नहीं सी कर सकता, क्यों जे वो रिश्तियां दे चिक्कड़ विच लिबड़िया होया सी ते समझदा सी कि उसदे कर्मां दा कोई शरीक नहीं। बेबसी दियां झुरियां हमायूं दे मूँह ते साफ दिसदियां सन। उसदे जीवन की दीवार का पलस्तर थां थां ते उतर रहा सी ते दीवार नंगी हो रही सी। इंज लगदा सी कि एक अध बरसात विच दीवार ढह पवेगी। हमायूं अपने जीवन विच किसी आस्था या अंधविश्वास की काल कोठरी विच कैद नहीं सी होया, सगों उन्हें रब की बख्शी हुई फितरी लौ विच अपनी हयाती गुजारी। दिल दिमाग के बूहे ते बारियां खुलियां रखियां अते अपनी आत्मा नूं पाक ते साफ रखिया। पर हुण वो चाहता सी कि उसकी आत्मा शरीर छड़ के किते भज जाए अते जिल्लत ते शर्मसारी कोलों बच जाए, क्यों जे अनख ते शराफत उसदे घर दीयां गोलियां सन ते ज़मीर की कलगी उसदी पग दा ताज सी। पर अज पग ढट्ठी पई सी ते पत लुट्टी पई सी अते पत लुट्टण वाले होर कोई नहीं, उसदे अपने पुत्र सन। हमायूं दे पुत्र अपने ऐबां कारण हमेशा अपनियां रन्नां दे दंदां थले दबे रहंदे। वो अपनी रन्नां दे पैरां दे घुंघरू सन ते ताल बेताले नचदे रहंदे। वो दोवें सुक्के दरिया सन जिन्हां विच अकल दा हड़ कदी नहीं आया। उन्हां दियां रन्नां कुड़कुड़ तां अपने घर विच करदियां, पर आंडे पराए घरां नूं खुआंदियां। वो घर दियां गलगलां छड्ड के बाहर दे अंब चुभदियां ते किसे नूं उग सुग भी नहीं दिंदियां। सारे हमायूं नाल जादूगिरियां करदे रहंदे। भला बेहयाल लोकां दे नक्क कप्पण वाले भी तां अखीर थक जांदे ने ते हमायूं तां टुटिया भज्जिया करंग सी। उसदा अपना सब कुछ खत्म हो चुकिया सी। उसदे दिल का कोई महरम नहीं सी। उन्होंने जो मिलिया सो गर्जी। वो गमां दा भरिया सुख लोड़दा फिरदा, पर सुख ने तां अखां फेर लईआं सन। उसदे पुत्र उसदी उम्र दे टुंड मुंड रुख उत्ते मुड़ हरियाली लियाउण दे काबिल नहीं सन अते ना ही वो उसदी छां बन सकण दे लायक। हमायूं की जिंदगी का कमाल ते जमाल कंगाल हो चुका सी। उन्हें अपने मन के पट खोल के वेख्या तो उसनूं दस पई कि यह दुनिया झूठ का एक समंदर है तो हयाती पानी का एक बुलबुला। फिर उसने फैसला कर लिया कि झूठे रिश्तियों के जाल चों जिन्नी छेती निकलिया जाए उन्ना ही चंगा है। उस को जिन्ने साह बचे सन वो हुण उसकी जिंदगी का कुल सरमाया सन ते उन्हां साहां नूं वो ज़ाया नहीं सी करना चाहता।
ਉਹਨੇ ਆਪਣੇ ਦਿਲ ਦੇ ਤਾਕਚੇ 'ਚੋਂ ਯਾਦਾਂ ਦੀਆਂ ਪੁਸਤਕਾਂ, ਮੋਹ ਦੀਆਂ ਪੋਟਲੀਆਂ ਤੇ ਤਾਂਘਾਂ ਦੀਆਂ ਗੰਢਾਂ ਚੁੱਕ ਕੇ ਬਾਹਰ ਸੁੱਟੀਆਂ ਤੇ ਫਕੀਰੀ ਚੋਲਾ ਪਾ ਲਿਆ ਅਤੇ ਮੁਰਸ਼ਿਦ ਦੇ ਇਸ ਕਥਨ ਦੀ ਭਾਲ ਕਰਨ ਲਗਾ, ਜੋ ਤੁਮ ਪ੍ਰੇਮ ਖੇਲਣ ਕਾ ਚਾਓ, ਸਿਰ ਧਰ ਤਲੀ ਗਲੀ ਮੇਰੀ ਆਓ। ਉਹਨੇ ਆਪਣੇ ਨਾਲ ਬੀਤੇ ਹਾਦਸਿਆਂ ਦੇ ਇਤਿਹਾਸ ਨੂੰ ਸੀਨੇ ਦੀ ਕਬਰ ਵਿੱਚ ਦਫਨ ਕਰ ਦਿੱਤਾ। ਫਿਰ ਕਰਮਾਂ ਦੇ ਰੂਹ ਨੂੰ ਪਿੰਜਿਆ, ਲੇਖਾਂ ਦਾ ਸੂਤ ਕੱਤਿਆ, ਅਨਹੱਦੀ ਖੇਸੀ ਬੁਣੀ, ਰੂਹ ਨੂੰ ਖੇਸੀ ਵਿੱਚ ਵਲੇਟਿਆ ਤੇ ਇੰਜ ਹਯਾਤੀ ਦੇ ਦਰਿਆ ਨੂੰ ਸ਼ਾਂਤ ਸਾਗਰ ਅੰਦਰ ਜਜ਼ਬ ਕਰ ਦਿੱਤਾ।